बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ मोहम्मद अबरार हैदर एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इजी टेक। फ्रेंड्स, ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। किसी को तकलीफ़ देंगे तो ज़िंदगी तब भी गुजर जाएगी आपकी, किसी को खुशियाँ देंगे तो ज़िंदगी तब भी गुजर जाएगी आपकी। सो बेहतर ये है कि दूसरों को खुशियाँ दें और दूसरों के चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरें। अगर आप हमारे चैनल पर आ ही गए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर इस सिलसिले में आए कि आपके लैपटॉप की या कंप्यूटर की आवाज़ नहीं आ रही, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो का इंतखाब किया है। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा एंड वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। आपने अपने विंडोज़ में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए काम क्या करना है, यहाँ पे आपने स्टार्ट के ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आपने आके लिखना है RUN रन। जैसे ही आप रन टाइप करेंगे आपके सामने एक एप्लीकेशन ओपन होगी, यहाँ पे आपने एंटर प्रेस करना है, ठीक है। और आपके सामने एक छोटा सा बॉक्स, ठीक है, ओपन होगा। ये रन की कमांड है। यहाँ पे आपने लिखना है डिवाइस मैनेजमेंट DEVMGMT.MSC, ठीक है। आपने जैसे ये लिख लेना है, इसे ये डिवाइस मैनेजमेंट की एक शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। इसे आपने यहाँ पे लिख के ओके प्रेस कर देना है। जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे, यहाँ पे आपके पास जो डिवाइस मैनेजर का, ठीक है, इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपने किसी भी खाली स्पेस पे आपने अपने माउस को राइट क्लिक करना है या लेफ्ट क्लिक कर लें, ठीक है। यहाँ पे आपने आ जाना है एक्शंस के अंदर। एक्शंस में आके आपने ऐड लेगेसी हार्डवेयर पे क्लिक करना है। ऐड लेगेसी हार्डवेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेलकम टू द ऐड हार्डवेयर विज़ार्ड, ठीक है। यहाँ पे आपने नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे आपके पास जो ये पहला बॉक्स ऑलरेडी सिलेक्टेड है बाय डिफ़ॉल्ट, इसे ही आपने रहने देना है, ठीक है। यहाँ पे भी आपने नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि द विज़ार्ड डिड नॉट फाइंड एनी न्यू हार्डवेयर ऑन योर कंप्यूटर, यहाँ पे आप नेक्स्ट कर दें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको बता रहा है कि ऐसे कौन से हार्डवेयर हैं जिनके ड्राइवर्स को आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है, हम साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व करने आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने आके सर्च करना है। यहाँ पे नीचे आप बिल्कुल देख सकते हैं साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स, ठीक है। साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स पे आपने सेलेक्ट करना है और यहाँ पे भी आपने से नेक्स्ट कर देना है। अगर आपके पास फ्रेंड्स आपके पास कोई ड्राइवर्स की डिस्क है, जिस तरह CDs की डिस्क होती है, DVDs डिस्क होती हैं, तो आपने उसे यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। और अगर आपके पास डिस्क नहीं है, आप विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हैं, तो आपने काम क्या करना है, यहाँ नीचे आपने आके सर्च करना है रियल टेक, ठीक है। यहाँ पे रियल टेक सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको आसानी से मिल जाएगा रियल टेक हाई डेफिनेशन ऑडियो सेटिंग्स। अगर आपके पास रियल टेक यहाँ पे शो नहीं हो रहा तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। आपने यहाँ माइक्रोसॉफ्ट पे आ जाना है और यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं ACX HD ऑडियो ड्राइवर्स, ठीक है, या हाई डेफिनेशन ऑडियो सेटिंग्स। इन दोनों में से आप जिस पे मर्जी सेलेक्ट कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे आपने इनमें से एक को सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है द विज़ार्ड इज़ रेडी टू इंस्टॉल योर हार्डवेयर, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। मेरे पास इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है। ये कुछ मतलब कि इसका प्रोसेस जल्दी हो सकता है लेकिन लेट भी हो सकता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है द फॉलोइंग हार्डवेयर वाज इंस्टॉल्ड, ठीक है। यहाँ पे आपने सिर्फ फिनिश क्लिक कर देना है। एंड वन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपने काम क्या करना है, ये इंस्टॉल करके यहाँ पे आपने इसको अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना है, ठीक है। और रिस्टार्ट करके दोबारा अपना कंप्यूटर को चलाना है। आई होप कि ये आपका मसला ज़रूर सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होता तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है, ताकि मैं आपकी मज़ीद रहनुमाई कर सकूँगा। वीडियो फुल वॉच किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अपनी एक नेक्स्ट इन्फॉर्मेशनल वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।